पी के दिखाओ। ओके, ये बहुत यम्मी है। थैंक यू। कोल्ड एंड कफ को ठीक करने वाली ड्रिंक की रेसिपी। सो इसके लिए चाहिए हमें एक पतीला, उसमें डालेंगे 1 गिलास पानी, साथ ही साथ हम डालेंगे 4 से 5 तुलसी के पत्ते, 1 इंच अदरक का टुकड़ा जो कि मैंने ग्रेट किया है, बड़ी इलायची के कुछ दाने, 7-8 साबुत काली मिर्च, 4 से 5 लौंग और छोटा सा एक गुड़ का टुकड़ा। सभी इंग्रेडिएंट्स को हम इस उबलते हुए पानी में डाल देंगे और देंगे इसे क्विक मिक्स। अब हम इसे कवर कर देंगे और तब तक पकाएंगे जब तक ये 1/3 लेवल तक रिड्यूस नहीं हो जाता। स्ट्रेन करके आप इसको सर्व कीजिए और गरम गरम पीजिए रात को सोने से पहले। थैंक यू।